हाय फ्रेंड्स, मैं अब्बास। ये रेंज रोवर स्पोर्ट है और ये गाड़ी में प्रॉब्लम ये है, ये गाड़ी में ना इंजन से एक नॉइज़ आ रहा है, छोटा सा चरचर चरचर करने का साउंड आ रहा है। तो ये वीडियो हम देखेंगे वो कैसा साउंड है, किस चीज़ का साउंड है। तो अभी आप देख सकते हैं गाड़ी स्टार्ट है, लेकिन कैसा है ना, वो साउंड अंदर नहीं आता। जब हम कांच डाउन करके गाड़ी को चलाते हैं या फिर इंजन साइड खड़े रहते हैं ना, तो बहुत गंदी नॉइज़ आती है। तो वो नॉइज़ को चलो मैं सुनाता हूँ, फिर अपन डायग्नोस करेंगे किस चीज़ का प्रॉब्लम है और प्रॉब्लम को सॉल्व भी करेंगे। मत एक्सीलेरेशन मत कर, बहुत गंदा साउंड है। तो अभी मैं पानी डालता हूँ, रहेगा ना बेल्ट का तो आवाज़ चला जाएगा। बहन वगैरह का रहेगा, बहन का तो आवाज़ नहीं जाएगी। जैसे पानी डाला हूँ तो आवाज़ नहीं गया और आवाज़ बनती है। चलो खोलते हैं, बेल्ट उतारते हैं, एक एक कुल्ली में घुमा घुमा के चेक करते हैं इससे किसका आवाज़ है वो देखते हैं। तो जैसे कि आप अभी देखे, मैं इसमें पानी डाला तो आवाज़ नहीं है, क्योंकि बेल्ट का रहता था ना तो आवाज़ चली जाती थी। इसका मतलब कोई पुल्ली या टेंशनर बैरिंग वैरिंग का आवाज़ है। तो चलो उसके लिए ना मुझे एयर फिल्टर ये सब खोलना पड़ेगा। तो जो प्रॉब्लम है ना, डायरेक्ट मैं वो दिखाता हूँ खोल के, क्योंकि इसका खोलना वहाँ बहुत तामझाम है, काफ़ी टाइम जाएगा ये सब दिखाऊंगा। तो प्रॉब्लम किधर है, क्या है, वो चीज़ मैं आपको ये वीडियो में बताता हूँ। ये खोलने के लिए ना बहुत मगजमारी है। तो मैं इसका बेल्ट खोल के ले लिया हूँ, ये देखें। तो बेल्ट की कंडीशन के हिसाब से ना ये तो नहीं लगता कि बेल्ट इसका आवाज़ करेगा, लेकिन तो भी ना बेल्ट को मैं चेंज कर दूंगा। और इसकी जितनी बैरिंग है ना, सब मैं एक एक बैरिंग घुमा घुमा देख लेता हूँ कौन सी बैरिंग में आवाज़ है। जहाँ बिल्कुल नहीं है चेक करने की, तो चलो मैं चेक करता हूँ। जो भी पार्ट्स रहेगा उसको बाहर मैं खोल कर निकालता हूँ और फिर दिखाते प्रॉब्लम किधर है। तो आप देख सकते हैं मैं इसका ऑल्टरनेटर खोल के ले लिया हूँ। सो इसका जो आवाज़ है ना ऑल्टरनेटर में है। तो ये देखो घुमा रहा हूँ, कोई आवाज़ नहीं है। लेकिन ये देखो, ये फ्रीवे पुल्ली है। ये कैसा, ये दोनों साइड चलता है, इसको फ्रीवे पुल्ली बोलते हैं। तो ये देखो, आप देख सकते हैं मैं ऑल्टरनेटर की पुल्ली डाल के ले लिया हूँ। और ये देखो, पहले घुमाने पे आवाज़ करता था, अभी कोई आवाज़ नहीं है। तो चलो अभी गाड़ी में इसको फिटिंग करते हैं, तो फिर उसके बाद देखते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं फाइनली मैं सब फिटिंग करके ले लिया हूँ। और जो इसका ऑल्टरनेटर का बेल्ट था वो बेल्ट नहीं मिल पाया, तो वापस से वही लगा दिए। क्योंकि कैसा है ना, ओरिजिनल बेल्ट जल्दी मिलता नहीं है, और दूसरी बात मिलता था तो कॉन्टिनेंटल का, तो वो सब इसमें चलता नहीं है। तो अभी फ़िलहाल अपन सिर्फ एक पुल्ली डाले और सारा फिटिंग हो गया है। तो जो इसका जूना वाला पुल्ली है, ये पुल्ली है, तो इसमें आवाज़ था। तो चलो स्टार्ट करके देखते हैं। पहले वो जो चरचराने की आवाज़ थी वो आ रही है कि नहीं आ रही है। चल स्टार्ट कर स्टार्ट। हाँ चलने दे। तो आप देख सकते हैं कोई आवाज़ नहीं है। पहले चरचर चरचर की आवाज़ करती थी और बिना एक्सीलेरेशन पे करती थी। एक्सीलेरेशन करते थे तो आवाज़ चली जाती थी। तो ये आप देख सकते हैं एकदम साइलेंट हो गई है। तो कैसा था ना, जो अपना फ्री पुल्ली था उसमें आवाज़ था रिटर्न में। मैं गाड़ी को ट्रायल पे लेके निकला हूँ और मैं कम से कम इसको 8 से 10 किलोमीटर चला चुका हूँ। अभी ऐसा कोई नॉइज़ नहीं आया। कभी अक्सर रहता है कितनी बार कि गर्म होने के बाद आवाज़ आती है, नॉइज़ आता है, प्रॉब्लम करता है।
लेकिन अपने केस में ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं गर्म करके भी देख लिया और आइडलर पे भी मैं चेक किया था, जैसे कि मैं आपको बताया था, और गर्म भी करके मैं 5-10 किलोमीटर चला लिया हूँ। कोई साउंड, कोई नॉइज़ नहीं है। जो भी अपना प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया है। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि मेरा हर एक नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई टॉपिक के साथ। ये है रेंज रोवर।